ये लड़की अपने पापा से वीडियो कॉल कर रही थी। पापा बोलते हैं, तूने बताया नहीं एरोप्लेन में कहाँ जा रही है? लड़की बोलती है, मैंने बताया था मेरी पुलिस की एग्जाम है तो मैं कश्मीर एग्जाम देने जा रही हूँ। पापा बोलते हैं, इतना जोरदार एग्जाम देना तुझे, वहीं पुलिस की भर्ती मिल जाए। लड़की बोलती है, पापा आप टेंशन मत करो, मैं बनकर ही आऊंगी। पापा बोलते हैं, हम कभी एरोप्लेन में बैठे नहीं, कैमरा घुमाकर अंदर से दिखाओ। लड़की बोलती है, पापा आपको पता है यहाँ फोन अलाउ नहीं है। तभी लड़का बोलता है, कृपया प्लेन में फोन का इस्तेमाल ना करें। लड़की बोलती है, पापा देख लिया मेरी वॉट लग जाएगी, मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। फिर लड़की फोन काट देती है। लड़का बोलता है, अभी तक तुम्हारा और मेरा खाना नहीं आया, पता नहीं कितना टाइम लगेगा। तभी लड़की का पिता आकर बोलता है, यहाँ चल रहा है तेरा दरोगा वाला एग्जाम। लड़की बोलती है, प्लेन क्रैश हो गया। पिता बोलते हैं, ज्यादा झूठ बोलोगी तो मार मार कर यही लाल कर दूंगा। लेकिन लास्ट में जो हुआ उससे पहले रुक जाओ बेटे, मेरी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में मेरा नाम लिख देना। अगर मुझे इग्नोर किया तो तुम्हारी इच्छा पूरी नहीं होगी। फिर लड़की को घर ले आता है।